हेलो गाइस। पिछले वीडियो में मैंने एक शॉर्ट वीडियो डाला था और शॉर्ट वीडियो हमने डाला था कि मेटल मेटल जब एसिड से अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं। ठीक है, इसके बारे में हमने जिंक मेटल लिया था और हमने HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ अभिक्रिया कराया था। तो ये ZnCl जिंक क्लोराइड बना और हाइड्रोजन गैस यहाँ से निकली है। तो किसी बच्चे ने हमको कमेंट किया, कहा कि सर ऐसा है कि क्या नाम है कि आप इसका मुझे शॉर्ट वीडियो दिया था, आप इसका लॉन्ग वीडियो हमको बना कर दीजिए। तो ठीक है, तो आज हम उसके अकॉर्डिंग आज हम आपको लॉन्ग वीडियो प्रोवाइड करवा दे रहे हैं। ठीक है, होता क्या है कि जब किसी जिंक मेटल की अभिक्रिया जब किसी एसिड के मतलब जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कराया जाएगा तो वो जिंक क्लोराइड बनाएगा और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करेगा। यहाँ देखते हैं, जैसे ये है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। ठीक है, और यहीं पे आपको ये जिंक मेटल है, ये जिंक ग्रेन्यूल्स है। ठीक है, ये जिंक ग्रेन्यूल्स है। अब हम यहाँ पे जिंक निकाल रहे हैं। ये है जिंक मेटल। ठीक है, ये जिंक मेटल है। हम इस जिंक मेटल को हम क्या कर रहे हैं, इस टेस्ट ट्यूब में डाल दे रहे हैं। ठीक है, ये है जिंक मेटल, हमने इसमें निकाल हमने इसमें ले लिया। ये है जिंक मेटल, हमने इसमें मिला दिया। ठीक है, अब इस जिंक मेटल में ये है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। मैंने हाइड्रोक्लोरिक एसिड को यहाँ पे निकाल के यहाँ पे रख दिया है इसमें। अब हम इसमें ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है जिंक मेटल में, जैसे ही हम इसमें डालेंगे तो तुरंत हाइड्रोजन गैस, बड़ी तेजी से हाइड्रोजन गैस निकलेगी। ठीक है ना, आपको खुद दिखेगा कितना तेजी से हाइड्रोजन गैस यहाँ से निकल रही है। फिर जैसे ही हम इसमें माचिस की तीली जला करके इसमें रखेंगे, ये तुरंत पॉप साउंड करके निकलेगा, पॉप से निकलेगा एकदम आराम से। ठीक है ना, यहीं पे देखेंगे पूरी अच्छी। ठीक है, तो हम मिलाते हैं इसमें। ठीक है, ये देखिए, आप देख रहे होंगे कि किस तरह से इसमें से हाइड्रोजन गैस निकल रही है। ठीक है, और जैसे ही हम इस पे क्या है, इस पे ये इसको ऐसे करके देखते हैं। जैसे ही इसके मुंह पे हम माचिस की तीली ले जाएंगे तो लेके जाते ही माचिस की तीली पॉप साउंड की आवाज निकलेगी। ये देखिए, ठीक है, ये रही पॉप साउंड की आवाज निकली है अभी। अब ये देखिए किस तरह से हाइड्रोजन गैस यहाँ से निकल रही है। क्लियर दिख रहा होगा आप लोगों को।